आकाश जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। आकाश जी खुद नहीं जानते कि कितने प्यारे हो आप। कि आकाश जी खुद नहीं जानते कि कितने प्यारे हो आप। जान हो हमारी, जान से प्यारे हो आप। दूरियों के होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। कि दूरियों के होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। कल भी हमारे थे और आज भी हमारे हो आप।